व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हो आप लोग? गुड मॉर्निंग एवरीवन। दिस इज आवर डे 5 एंड वी विल स्टार्ट आवर जर्नी फ्रॉम लाचेन टू गैंगटॉक एंड वी विल गो टू गैंगटॉक। एक्चुअली हम नीचे उतरेंगे आहिस्ता आहिस्ता। अभी तक जर्नी स्मूथली रहा है, कुछ इंसिडेंट्स को छोड़ के। वो अभी नहीं मैं बताऊंगा, बाद में बताऊंगा टूर कंप्लीट हो जाने के बाद। एंड मैं अभी एक बहुत खूबसूरत व्यू के पास बैठा हुआ हूँ, ठीक है। अब देख लीजिए, दिस इज द व्यू फ्रॉम आवर होटल। कितना खूबसूरत है, देख लीजिए, लवली व्यू। सो अनदर इंफॉर्मेशन, कल में ब्लॉग एड नहीं कर पाए क्योंकि बहुत थक गए थे, बहुत परेशानी हो रहा था और इतना बाइक चला रहे थे कल गुरुदम्बा लेक में। बहुत ही रास्ता खराब था, ठीक है, बहुत स्ट्रेस पड़ गया था और शरीर से मन से नहीं दे रहा था, ठीक है। जब मन नहीं करता है मैं व्लॉग नहीं करता हूँ, ठीक है, इसलिए कंटिन्यूशन कर दिया मैंने लास्ट में। इसलिए आज मैं इसको पहले ही व्लॉग कर रहा हूँ, पहले ही मैं आपको बता दिया कि द रीज़न। सो आज देखते हैं, अच्छा दिन जाने वाला है, ठीक है। अभी मैं थोड़ा ब्रेकफास्ट करेंगे, उसके बाद निकल जाएंगे। तो दोस्तों, वी आर हैविंग ब्रेकफास्ट एंड चाय, थोड़ा ब्रेड, थोड़ा जैम, सब कुछ मिला के खा के। अंडा नहीं है क्योंकि ये थोड़ा वेज रेस्टोरेंट है, होटल टोटली वेज है। We will only have veg items. Now we will manage because शाम को जाके थोड़ा अच्छा खाना मिलेगा। But the veg items are very tasty. Very tasty. Yes, yes. So we three are doing our breakfast now and आप देख लीजिए, थोड़ा व्यू देख लीजिए मेरे पीछे, mesmerizing व्यू। So ब्रेकफास्ट खत्म कर लेते हैं और मिलते हैं बाइक में। All right everyone, good morning everyone, and after having breakfast we all geared up ourselves and we again started। हम फिर से स्टार्ट कर चुके हैं। होटल ब्लू पैन को छोड़ दिया हम लोगों ने। अभी हम लोग धीरे धीरे मंगन की तरफ जा रहे हैं। देखिए व्यू, देखिए सुबह सुबह का व्यू। वेदर भी बहुत अच्छा है, ठीक ठाक है। तो दोस्तों, आफ्टर कैसा लगा आपको टाइम लैप्स? छोटा सा टाइम लैप्स था आउटपोस्ट में। शांगो के लिए हम लोग वेट कर रहे थे, ठीक है। सो अभी हम लोग लगभग 6-7 किलोमीटर कवर अप कर चुके हैं मंगन की तरफ और यहाँ पे रास्ता थोड़ा ख़राब है। थैंक यू, क्योंकि जो लॉरी होता है ना, जो ट्रक्स, वो एक एलिवेशन मोमेंटम पे नीचे आता है, तो ऑन दैट टाइम अगर कोई बाइक सामने आ गया तो मुसीबत हो सकता है। रास्ता यहाँ पे बहुत ही ख़राब है। धीरे धीरे करके देखिए कितना खूबसूरत वाटरफॉल्स। एक आहिस्ता आहिस्ता रास्ता ख़राब होगा, आहिस्ता आहिस्ता। तो हम लोग यहाँ पे ठहरे थोड़ा लंच करने के लिए और ये देखिए खाने में क्या क्या है।
दोस्तों, हम लोग यहाँ पे थोड़ा लंच कर रहे हैं, देख लीजिए द डिलीशियस मोमोज, और मैगी भी आ रहा है थोड़ी देर बाद। वी ऑल आर हंग्री। वी रीच टिल मंगन, जहाँ पे लास्ट पेट्रोल पंप है, वही पेट्रोल पंप में हम लंच कर रहे हैं। और इसके बाद और भी 60 किलोमीटर जाना पड़ेगा, 60 to 65 किलोमीटर टू रीच गैंगटॉक। सो थोड़ा खा लेते हैं। Thnx has joined and Thnx has joined, so we have 5 all are here doing our lunch, और इसके बाद मिलते हैं बाइक में। और दोस्तों, आफ्टर हैविंग आवर लंच इन मंगन, फिर से हम लोग चल पड़े lovely. It's nice to see सीढ़ियाँ, बहुत टफ जगह था ये। लेट मी क्रॉस इट। Look at this view, दोस्तों, mesmerizing view. भाई কর্নার গুলো হচ্ছিল? হ্যাঁ, এখন ধন্যবাদ। অনেকক্ষণ পর একটু ভালো রাস্তা পেয়েছি, আর টায়ারটা ভালো পেয়েছি, একটু হাওয়া দাওয়া টায়ার পেয়েছি ভাই। নোংরা দাঁড়িয়েছিল না ভাই, আরে কুকুরটা কি হয়েছে ভাই, পুরো মাঝখানে দাঁড়িয়ে গেছে। আচ্ছা, আমার দিকে বিজি বিজি কোন ব্রেকটা মারো, ওটা দাঁড়াবে। ওয়েল ডান, সাইড কর। ভাই রাস্তাটা চরম পেয়েছি, দেন কর্নার नियेছি ना। तो दोस्तों व्यू देख लीजिए, खूबसूरती। शंको एंड ओविक का वेट कर रहे हैं हम लोग, और देखिए वाओ, मदर नेचर। ये इस तरफ देखिए एक और एक ब्रिज है, एंड कितना खूबसूरत लग रहा है। दार एक छवि दिले बेरोচ্ছে।
पूरा रास्ता भी स्टार्ट हो जाता है। वो ध्यान में रखना पड़ता है, स्पीड कंट्रोल में रखना पड़ता है। सामने के यार एयरप्लेन बैंड lovely. Oh wow. Woo. Just awesome. Just awesome. So दोस्तों हम लोग निकल चुके हैं एमजी मार्ग में। एंड देख लीजिए These are my boys। डिनर करेंगे हम लोग आज एमजी मार्ग में, थोड़ा घूमेंगे, थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे। नाइट टाइम एमजी मार्ग इज लुकिंग लिट।